मेरे प्यारे बच्चों, आरआरबी का क्वेश्चन है। सवाल में पूछा है कि यार डी की वैल्यू क्या लें कि ये नंबर 8 से एग्जैक्ट डिवाइड हो। देखिए दो तरीके हैं। पहली चीज तो ये कि ऑप्शन से हम वैल्यू उठा लें। 6 6 6 लेंगे तो ये 8 से भाग नहीं होगा। 2 2 2 लेंगे 222 8 से भाग नहीं होता। 444 8 से भाग नहीं होता। और वैसे भी दिखाई दे रहा है कि अगर 8 8 8 ले लेंगे तो सर सीधा 8 से भाग हो जाएगा। दूसरी चीज ये भी कि अगर ये नंबर 8 से भाग हो रहा है, जैसे ध्यान देंगे तो ये 8 से एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है, तो हर हाल में ये नंबर भी 8 से भाग होगा, तभी रिजल्ट भी 8 से भाग होगा। 8 से भाग देंगे 8 चौक 32, अगर एग्जैक्ट डिवाइड हो गया तो डी भी ऐसा नंबर होगा जो 8 से भाग होगा, और केवल 8 ही एक ऐसा नंबर है जो 8 से भाग हो सकता है। ऑप्शन से